नदी किनारे आम के पेड़ पर तोता और नीचे खरगोश रहते थे। दोनों अच्छे दोस्त थे। एक दिन तोते ने अंडा दिया और चारा लेने चला गया। बारिश और तेज हवा में अंडे नदी में गिर गए। खरगोश ने तोते को बुलाया। दोनों नाव में अंडे बचाने निकले। तभी एक मगरमच्छ ने पीछा किया और एक अंडा खा लिया। एक अंडा नाव के पास आया। खरगोश ने तोते को दे दिया। तोता उड़ गया। मगरमच्छ ने खरगोश को खा लिया। खरगोश की बहादुरी को एक लाइक जरूर दें।